ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯನಮಃ ವಿಶ್ವಗುರು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ವಿಶ್ವಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿಯರವರನ್ನು ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವಭೂಮಿ ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಸರ್ವರಿಗೂ ಬಾಗಿದ ತಲೆ ಮುಗಿದ ಕೈಲಿಂದ ಶರಣ ಒಂದು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಕಂಡ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಕೈ ಮುಗಿವಾತನೇ ಭಕ್ತ ಮೃದು ವಚನವೇ ಸಕಲ ಮೃದುವಚನವೇ ಸಕಲ ತಪಂಗಳವಯ್ಯ ಸದು ವಿನಯವೇ ಸದಾ ಶಿವನ ವಲುಮೆ ಅಯ್ಯ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ನಂತಲ್ಲ ವಲ್ಲನಯ್ಯ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ಅನುಭವ ಮಂಟಪದ ಶರಣರ ವಿಚಾರ ಆಚಾರ ನುಡಿ ನಡೆಗಳು ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಹಿಂದೆಂದಿಗಿಂತಲೂ ಬಹಳ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಆಗಿವೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರುತ್ತವೆ ಸೂರ್ಯ ಮತ್ತು ಚಂದ್ರರು ಇರುವರೆಗೆ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣಾಜಿ ಕ್ಯಾಕೈತೆ ಸೋಚನ್ ಕೆ ಕಂಡ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಕೈ ಮುಗಿಯುವಾತನೇ ಭಕ್ತ इसका मतलब कंडा कंडा भक्तरों नहीं जिस सृष्टि कर्ता ने सारी दुनिया के अंदर रहने वाले मानव जीव राशियों को पेड़ पौधा ये सारे सृष्टि का मालिक कौन है ना हम सबको बनाया वो मालिक को जानकर मानकर अंतर आत्मा की साक्षी से जिंदगी जो करते हैं ना सबका साथ सबका विकास ऐसा बोलने वाले क्या सबका विश्वास जो बोलते हैं उसके जैसा आचरण में लाने वाले जो भी लोग रहेंगे ना उन अगर देखेगा तो साक्षात परमात्मा ही है समझो साक्षात सृष्टि का मालिक है समझकर उनके साथ बातें करो ऐसा कहते हैं हमारा महात्मा बसवन्ना जी बारहवीं शताब्दी में के प्रधानमंत्री जी मृदु वचन वे सकल जपंगल हमारे जबान से आने वाला शब्द हमको भी खुश होना और सामने वाला को भी उनको दिल को खुश होना ऐसे बातें करना चाहिए तो जब भगवान को मनाया जैसा होता है सदुविनय सदा शिवन वल में सदु रेस्पेक्ट से मान मर्यादा के साथ उनके साथ अगर रहेंगे सच्चाई के साथ वो ही बिल्कुल भगवान का दर्शन होता है भगवान बोले तो हमारे देश के अंदर एक बहुत नमूने का दिखाई गए इसीलिए जो असली भगवान का रूट हमको अगर कोई तो बताया है रास्ते दुनिया के अंदर पहली बार बारहवीं शताब्दी में विज्जा राजे के ज़माने में प्रधानमंत्री जी महात्मा बसवन्ना जी स्थापित अनुभव मंडप के शरणों के विचार दुनिया के अंदर फर्स्ट जगह होता है सिर्फ बसवा कल्याण की जमीन अगर दुनिया के अंदर के जितने भी लोग अच्छा ज़िंदगी सीखना है और दूसरों को सिखाना है तो बारहवीं शताब्दी में का अनुभव मंडप के शरणों का वचन का किताब पढ़िए इस किताब के अंदर दो हज़ार पाँच सौ वचन है सौ ज्यादा शरणों का वचन है सब मेहनत करने वाले उत्पादक लोग थे तो मैं तो सदविनय सदा शिवन में कूडल संगम देवा नंतल्ल वल्लैया अंदर शेख बाहर शेख नफरती जात पात ऊंच नीच भेदभाव जो चल रहा है ना दस साल से देख रहे ये जो है नहीं इन लोगों को अगर सीखना है तो महात्मा बसवन्ना जी का शरणों का वचन सीख कर आगे का लोगों को हम एक मार्गदर्शन बन सकते हैं इसलिए हमारे कर्नाटक सरकार हो या भारत देश की सरकार हो शरणों का बारहवीं शताब्दी में का दुनिया का फर्स्ट पार्लियामेंट अनुभव मंडप प्रजा प्रभुत्व का संविधान ये संविधान का विचार लोगों तक पहुंचाने का जरूरत है सरकार की तरफ से हर गांव में हर सिटी के अंदर अनुभव मंडप की जरूरत है ये काम सरकार ही करना चाहिए बोलकर मैं विनंती करते हुए भारत देश के अंदर रहने वाले 150 करोड़ जनता को ये विचार का पहुंचाने का काम जो लोग करेगा ना असली देशभक्त वो होते हैं मैं इतना बोलते हुए लास्ट में पूरे भारतवासियों को बसवा कल्याण की जमीन से मैं सर झुकाकर ਸ਼ਰਨੋਂ ਕਰਤਾ ਹਾਂ